آمد یسوع کی آمد ہونے والی ہے، آمد یسوع کی آمد ہونے والی ہے، آمد یسوع کی آمد ہونے والی ہے، آمد یسوع کی آمد ہونے والی ہے۔ دیکھو وہ بادلوں پہ آئے گا، ہر رات اس کو دیکھے گی، دیکھو وہ بادلوں پہ آئے گا، ہر رات اس کو دیکھے گی۔ وہ جو الفا اومیگا ہے وہ ایسا فرماتا ہے، وہ جو الفا اومیگا ہے کہ پنتیکوس میں ایکٹس 2 اس کی پہلی سے آٹھویں آیت تک پڑھیں گے۔ ہللویہ۔ جب پنتیکوس کا دن آیا تو وہ سب ایک جگہ اکٹھے تھے، سب ایک جگہ اکٹھے تھے، سب بولو سب ایک جگہ اکٹھے تھے۔ ہاں جی، ایک آکاش سے بڑی آندھی کی سی سنسناٹ کا شبد ہوا، رائٹ، اور اس سے سارا گھر جہاں وہ بیٹھے تھے گونج گیا، گونج گیا، اور انہیں آگ کی سی جیبیں پھٹتی ہوئی دکھائی دی، اور ان میں سے ہر ایک پر آ ٹھہری۔ وہ سب پوتر آتما سے بھر گئے، اور جس پرکار آتما نے انہیں بولنے کی سامرتھ دی وہ انیہ انیہ بھاشا بولنے لگے۔ یس، آکاش کے نیچے کی ہر ایک جاتی میں سے بھکت یہودی یروشلم میں رہ رہے تھے۔ جب یہ شبد ہوا تو بھیڑ لگ گئی اور لوگ گھبرا گئے، کیونکہ ہر ایک کو یہی سنائی دیتا تھا کہ یہ میری ہی بھاشا بول رہے ہیں۔ رائٹ، وہ سب چکت اور آچمبت ہو کر کہنے لگے، دیکھو یہ جو بول رہے ہیں کیا سب گلیلی نہیں؟ تو پھر کیوں ہم میں سے ہر ایک اپنی اپنی جنم بھومی بھی جنم بھومی کی بھاشا سنتا ہے؟ بولا یسوع مسیح کی، ہللویہ۔ یہ جو پینٹیکوسٹ ہے یہ سستا نہیں ہے، بولو سستا نہیں ہے، بولو سستا نہیں ہے۔ یہ جو آتمک جیون ہے یہ ایسا نہیں ہے کہ سنڈے کو بستہ اٹھا کے آگے چرچ میں، یہ ایک جیون کی شیلی ہے، یہ جیون کا پورا سمرپن ہے۔ تین دن، اگر میں آپ کو بولوں کہ تین دن، بولو کتنے دن؟ تین دن اسی کمرے میں آ کے بیٹھ کے پرارتھنا کرتے رہو، صرف باہر جاؤ، باتھ روم جاؤ، پرارتھنا کرو، اور رات کو صرف دو روٹی کھا کے واپس آ جاؤ، سارا دن پرارتھنا کریں گے۔ تین دن کر سکتے ہیں ہم؟ نہ موبائل ہاتھ میں ہو، نہ ٹی وی ہاتھ میں ہو، نہ کچھ ہاتھ میں ہو، نہ ریموٹ ہاتھ میں ہو، نہ پرموٹ ہاتھ میں ہو، نہ کچھ ہاتھ میں ہو، صرف تین دن ایک کمرے میں بیٹھ کے پرارتھنا کر سکتے ہو، کیسے آگ کی جیبیں آئیں گی؟ بولو یسوع مسیح کی۔ چلو دو دن کر لیتے ہیں، دو دن اگر آپ خدا کی حضوری میں بیٹھ کے، دو دن تو بھوکا بھی رہا جا سکتا ہے، دو دن تو یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم روٹی نہ کھائیں، صرف پانی پیئیں اور تھوڑا سا جوس پی لیں شام کو، اور بیٹھ کے یہاں پرارتھنا کریں۔ دو دن ایسی پرارتھنا کی جائے، ایسی پرارتھنا کی جائے، ایسی پرارتھنا کی جائے کہ مزہ آ جائے۔ بولو ہللویہ۔ دو دن نکالنے پڑیں گے، دو دن بیٹھنا پڑے گا، سب بھول کے، ٹی وی فریج سب، بچہ بیٹی بزنس سب چھوڑ کے بیٹھنا پڑے گا۔ بیٹھو گے
ये नहीं कर सकते, पर आग चाहिए, फ्री की आग चाहिए, हमें फ्री की एनॉइंटिंग चाहिए, हमें नहीं तो हमें तो ऐसा हो जी पादरी ऐसा हो कि वह हाथ लगा दे हम गिर जाए, थोड़ी झाग निकल आए, थोड़ी उल्टी निकल जाए और हम कहें जी हम आत्मा से भर गए हैं। ये हो रहा है, ये मसीहत नहीं है, मसीहत मसीहत नहीं है, ये मुसीबत है। क्या है ये? इसके लिए तो खुद को मिटाना पड़ता है। थोड़ा थोड़ा इधर कर लो, थोड़ा थोड़ा इधर कर लो, थोड़ा थोड़ा ये निपटा लो, थोड़ा थोड़ा ये निपटा लो, थोड़ा जीसस को भी ऐसे सलाम कर लो, थोड़ा दुनिया के साथ भी। जीसस ने तो खुद कहा है कि दो स्वामी की सेवा कैसे करोगे, कि दुनिया में जब मिटे मिल रहोगे रब को कैसे पाओगे, पिंतेकोस्त कैसे लाओगे, पिंतेकोस्त कैसे लाओ। हम लाएंगे, हम पोस्टर बनाएंगे, हम पोस्टर में आग लगाएंगे, हम पोस्टरों में आग लगा देंगे कि पिंतेकोस्त आ गया है हमारे यहां पे। हम पिंतेकोस्त में लाल कपड़े पहन के आएंगे, लाल कपड़ों की आग का प्रतीक है। तुम काले भी पहन लो, सफेद भी पहन लो, कोई भी पहन लो, आग हमारे अंदर लगनी चाहिए, कपड़ों में नहीं लगनी चाहिए। हालेलुया। कौन सी दुनिया में जाने हम जी रहे हैं? हमने अपनी ख्याली दुनिया बनाई है कि हम आज पिंतेकोस्त बना रहे हैं, आज हम फसह का पर्व बना रहे हैं, यीशु आने वाला है, मैं अब हम पक्का जाने वाला है ना। नहीं, आपने कितना, ये दस दिन, कितने दस दिन से प्रार्थना कर रहे थे, इंटरसीड कर रहे थे, पवित्र आत्मा को बुला रहे थे, पवित्र आत्मा के साथ और बैठे हुए थे, यरूशलेम से निकले नहीं। पेशेंस चाहिए इसके लिए। क्या चाहिए? कहां है हमारे यहां पेशेंस? हमारे तो सत्संग सुते सुते नींद आ जाती है, यहीं बैठे बैठे लोग सो जाते हैं। मैं देखता हूं कई लोगों को ऐसे ही सो गए यहां पे, कई लोग ऐसे बैठ के टाइम दे निकलने का टाइम हो रहा है, चर्च जाते हैं लोग ऐसे देखते हैं, एक बजे बैठे बैठे भूख लगना शुरू हो जाती है, याद आने लगता है अभी मैं क्या खाऊंगा थोड़ी देर में। हालेलुया, आमीन। इसके बाद किधर जाऊंगा? राजमा बने हैं, घर में क्या बना है? आज करेला बना है। तुम पंचकों से रहने दो, तुम पिज्जा खाओ, पिज्जा कोस्ट। ये पिंतेकोस्त तुम्हारा लाइन ही नहीं है, ये तेरा सब्जेक्ट ही नहीं, छोड़ दे पिंतेकोस्त, तू प्रेरितों के लिए छोड़ दो, तुम्हारा नहीं है ये सब्जेक्ट, तुम रहने दो, तुम पेंट कोट पहन के घूमो। पिंतेकोस्त मनाने जा रहे हैं आज, सूट सूट पहन के। अरे सूट नहीं चाहिए तुम्हें, प्रभु को सूट करना है। आज डार्लिंग पिंतेकोस्त है, कौन सी परफ्यूम लगा रही हो डार्लिंग, तुम कौन सी साड़ी पहन रही हो, आज पिंतेकोस्त का पर्व है ना। नहीं कुछ नहीं, यीशु को मैं मुझ में वो जिंदा है, ये पिंतेकोस्त चाहिए हमें। ये जब बच्चा है एक दिन में पैदा नहीं होता है, इसके लिए गर्भ धारण करना पड़ता है, गर्भ को संभाल के रखना पड़ता है, 9 महीने उसकी रक्षा करनी पड़ती है और ऐसे उसके बाद एक कौम पैदा होती है। इज़राइल एक दिन में पैदा नहीं होता है, स्वर्ग जाने वाले लोग एक दिन में नहीं पैदा होते हैं, उसके लिए पूरी जाति को समर्पित होना पड़ता है। बोलो हालेलुया, सारे बोलो हालेलुया, फिर से बोल ताली बजा के अपने परमेश्वर का धन्यवाद करेंगे। हालेलुया। पीड़ा उठानी पड़ेगी, पिंतेकोस्त को लाने के लिए पीड़ा उठानी पड़ेगी। हालेलुया। संतान उत्पन्न होती है, जैसा मिथुन जी ने कहा कि ऐसा होना चाहिए कि हमारे अंदर से, कि पवित्र आत्मा अगर हमें सामर्थ चाहिए तो हमारे अंदर जो है सामर्थ आने के लिए हमें कुछ उगे, कुछ पैदा होगा, तो उस पैदा करने के लिए, बीज बोने के लिए हमें पीड़ा उठानी पड़ेगी। बोलो हालेलुया, सारे बोलो हालेलुया। वहां पिंतेकोस्त के लिए प्रार्थना की आवश्यकता है। बोलो प्रार्थना की आवश्यकता है, सब बोलो प्रार्थना की आवश्यकता है, एक दूसरे को बोलो प्रार्थना की आवश्यकता है। आपने क्या बोला? नितिन जी ने बोला प्रार्थना, बोलो प्रार्थना, एक दूसरे को बोलो प्रार्थना, एक दूसरे को हिला के बोलो कितनी प्रार्थना करते हो तुम। हालेलुया। मैं चैलेंज देना चाहता हूं, एक एक को बैठो, एक दिन टाट ओढ़ के घर में बैठ जाओ, 2 घंटा प्रार्थना करके दिखाओ
मैं नहीं कहता दो दिन करो तीन दिन करो, दो घंटा मन लगा के मोबाइल हटा के अपने घर में प्रार्थना करने बैठो, फिर मुझे बताना आपके अंदर दो घंटे में पिंतेकोस्त का दर्शन होने लगेगा। करो तो, ज्ञानी बनना चाहते हैं। आपने क्या कहा? ज्ञान से पिंतेकोस्त नहीं आता, पिंतेकोस्त आता है बलिदान से। किससे आता है? बलिदान से। परमेश्वर को बलिदान अच्छा लगता है, आज्ञा पालन अच्छा लगता है, परमेश्वर को ओबीडियंस अच्छी लगती है। जब यीशु ने कहा कि 10 दिन ठहरे रहो तो लोग उतने दिन ठहरे रहे। जब यीशु कहता है यहां बैठ जा तो हम वहां बैठ जाए। अगर खुदा ने आपको कलीसिया में कहा है कि ये करो तो फिर करो। स्वामी जाएगा और वापस आएगा और उसको पता चलेगा कितने जो थे वो ओबीडियंस में चलते थे। स्वामी के सामने सब सीधे चलते हैं, पास्टर के सामने सब सीधे चलते हैं। पास्टर 2 महीने के लिए चला जाए, वापस आए तो पता चलेगा कलीसिया कहां खड़ी है। बोलो यीशु मसीह की। हाय, अगले हफ्ते चले जाएंगे, फिर हमारी प्लानिंग ऑलरेडी चल रही है। अच्छा सुन ले, एक दूसरे से बातें चल रही हैं, ये करेंगे वो करेंगे, पास्टर जाएंगे तो हम इजी हो जाएंगे, है ना। बस अभी हफ्ता रुक जा, 2 हफ्ते हो रुक जा, फिर गेम चालू होगा। एक आप सोचो, यीशु मसीह की जय। जीसस भी जब चले जाते थे तो चले आजाद हो जाते थे, लेकिन मजा तो तब है जब हम उसकी हजूरी के अंदर बैठे, ऐसे बैठ रहे हैं कि यीशु हमें हर क्षण देख रहा है, हमें हर पल देख रहा है, हमारे सामने खड़ा हुआ है। ताली बजाएंगे अपने परमेश्वर के लिए। हालेलुया। सब बोलो यीशु मसीह की। फिर से बोलो यीशु मसीह की। पिंतेकोस्त तब होता है जहां वचन प्रचार होता है, और जहां पिंतेकोस्त होता है वहां वचन प्रचार होता है। वचन के बिना पिंतेकोस्त नहीं है। और ये वचन सीखना सबसे मुश्किल, कंबरसम अंग्रेजी में बोलते हैं, बड़ा ये बड़ा बोझिल काम है। कैसा काम है? बोझ लगता है जी, हमें वचन सीखने में ना बोझ लगता है। हमें बैठ के आप ऐसा कीजिए, हमारे सिर पे हाथ रख दीजिए। मैं ऐसे ऐसे लोगों को जानता हूं जो सिर पे आके हाथ रखवाते हैं लेकिन प्रेयर कभी वचन नहीं कर पढ़ते। कभी घर जाके वचन में समय नहीं देते हैं, प्रेयर करवाने आते हैं, प्रेयर लेने आते हैं। क्या एक बड़ा अच्छा वर्ड है, प्रेयर लेने आते हैं। क्या? प्रेयर लेने आते हैं। उसके बाद पूरा हफ्ता वो ना वचन लेते हैं ना कुछ लेते हैं, सिर्फ दुनिया को अंदर लेते हैं, दुनिया के विचारों को अंदर लेते हैं। हफ्ते में एक बार प्रेयर लेते हैं, वो भी कभी कभी हफ्ते में नहीं लेते हैं, कभी महीने महीने में एक बार प्रेयर ले लेते हैं। भैया प्रेयर क्या ले रहा है, कोई बाजी है? प्रेयर ले लेते हैं, आज संडे, आज प्रेयर ले लेंगे और शाम को चिकन ले लेंगे, रात को मटन ले लेंगे, फिर कल जो है हम लोग जो है साइकिल ले लेंगे। ये प्रेयर ले, प्रेयर लेना नहीं है। वचन हमारे अंदर 24 घंटे बना रहना चाहिए। जहां प्रार्थना होती है वहां वचन होता है, प्रार्थना और वचन एक साथ चलते हैं। लोगों को वचन में जरा भी इंटरेस्ट नहीं है। आप पिंतेकोस्त चाहते हैं तो अपने जीवन में परमेश्वर का वचन लेके आइए, उस वचन से आग लगेगी। वचन लकड़ी है जिसके ऊपर प्रार्थना से आग लगती है। उस वचन को वहां रखें, उस पर प्रार्थना की आग लगाएं तो बहुत जबरदस्त आग की लपटें वहां पर आ जाएंगी। बोलो यीशु मसीह के। सारे बोलो यीशु मसीह की। क्योंकि परमेश्वर ने, पहला कुरिन्थियों 1:18 देखिए क्या कहता है परमेश्वर का वचन। क्योंकि क्रूस की कथा नाश होने वाले के लिए मूर्खता है, परंतु हम उद्धार पाने वालों के लिए परमेश्वर की सामर्थ्य है। उद्धार पाने वालों के लिए क्या? क्रूस की कथा नाश होने वालों के लिए की क्या मूर्खता है, परंतु हम उद्धार पाने वालों के लिए परमेश्वर की सामर्थ्य है। बोलो क्रूस की कथा। बोलो क्रूस की, यानी प्रीचिंग ऑफ द क्रॉस। बोलो प्रीचिंग। सारे बोलो प्रीचिंग। द प्रीचिंग ऑफ द क्रॉस इज टू देम दैट पेरिश फूलिशनेस। कुछ लोगों के लिए प्रीचिंग इज फूलिशनेस। प्रीचिंग में सबसे कम मन लगता है लोगों का।
मैं आपको गारंटी कह सकता हूं कि आधे से ज्यादा लोग जो वचन सुनते हैं अपनी अपनी कलीसियाओं में, 90% लोगों को पिछले हफ्ते का वचन याद नहीं होता है। 90% लोगों से पूछो पिछले हफ्ते क्या कलाम था, उनको याद नहीं है, उसके पिछले हफ्ते वाला तो भूल ही जाओ। क्यों? क्योंकि वचन पे मन नहीं लगता। लेकिन आपको यह याद होगा कि आपकी बीवी ने 3 हफ्ते पहले आपसे क्या कहा था। मुझे याद है मिथुन ने मुझे उस दिन यह कहा था। ये याद है, वचन नहीं याद है। बोले यीशु मसीह की। लोगों की बातें याद होती हैं, उसने क्या कहा था याद है, फूफा जी ने क्या कहा था याद है, चाचू ने क्या कहा था याद है, लेकिन इस संडे जो वचन में सुना वो हमें याद नहीं है। नहीं याद है क्योंकि वचन में मन ही नहीं है, फुलिशनेस है। ठीक है यार, प्रेयर करो ना, प्रेयर कराओ, कुछ हो नहीं रहा, मेरा काम नहीं चल रहा यार, प्रेयर करा दीजिए, हमारा काम नहीं चल रहा है, आप हमारी प्रेयर करें। ये वचन वचन की बात मत करें, बोल वचन तो वैसे ही सरकार बोल देती है। सारे बोलो यीशु मसीह की। फिर से बोलो, ताली बजाएंगे अपने परमेश्वर के लिए, हालेलुया। पिंतेकोस्त की शर्त है कि वहां तारीफ होनी चाहिए। क्या होनी चाहिए? मैं हमेशा कहता हूं कि खुदा के घर में आओ, नाचते गाते तारीफें करते हुए आओ, और नहीं आए तो यहां से नाचना शुरू कर दो। लेकिन आप लग, कई लोग जो हैं वो गजल सुनने आते हैं। क्या सुनने आते हैं? इरशाद, इरशाद, हालेलुया। मैंने देखा लोग बाबुओं की तरह चर्चेज में जाते हैं। पिंतेकोस्त कहां से आएगा बाबू भाई? अरे पिंतेकोस्त के लिए आपके पैरों के अंदर हिरनियों जैसी चंचलता होनी चाहिए। नाचिए, प्रभु के सामने डांस कीजिए, प्रभु के सामने तालियां बजाएं, अपनी जबानें, अपने हाथों को, अपनी आंखों से आप प्रार्थना कीजिए, अपने कान। आंखें हमारी सारी दुनिया में चलती हैं, यीशु को छोड़ के हम सब कुछ देखते हैं। सारे बोले यीशु मसीह की। साम 104 में क्या लिखा है? साम जबूर 100 और उसकी चौथी आयत। उसके फाटकों से धन्यवाद और उसके अंगनों में स्तुति करते हुए प्रवेश करो। हालेलुया। उसके फाटकों में धन्यवाद और उसके आंगनों में स्तुति करते हुए कैसे प्रवेश करो? उसके आंगनों में कैसे प्रवेश करो? उसके आंगनों में ऐसे प्रवेश करो कि सब लूट गया है। नहीं, ऐसा नहीं लिखा है। स्तुति करते हुए। कैसे? स्तुति करते हुए। मुझे नहीं सुनाई दे रहा। बोलो स्तुति करते हुए। स्तुति करते हुए। अरे वचन को रिपीट करो, बोलो स्तुति करते हुए। करते हुए। आपको ये आशा होनी चाहिए कि जब आप परमेश्वर के घर में जा रहे हो वहां सब ठीक हो जाने वाला है। हालेलुया। आपको ये विश्वास होना चाहिए कि आप परमेश्वर के घर में प्रवेश करने जा रहे हैं, वहां पर आनंद ही आनंद होने वाला है, और वहां से आप अपने आनंद को लेके आप चाहे जितने भी दुखी हो। मैं आपको बताना चाहता हूं, मैंने एक वीडियो किया था आज से कुछ समय पहले कि हम दुखों का मैग्नेट है। क्या है? क्या है? हम बाइबल में लिखा है कि द जॉय ऑफ द लॉर्ड इज माई स्ट्रेंथ। क्या? द जॉय ऑफ द लॉर्ड इज माई। एक मैग्नेट को देखा, जिधर भी हाथ आएगा वो उठा लेता है, उठा लेगा हर चीज को, वो उठा लेता है। क्यों? क्योंकि उसके अंदर एक आकर्षण है। जब हमारे अंदर परमेश्वर का आनंद होता है तो वो बरकतों को उठा लेता है। लेकिन कुछ लोग होते हैं उनके अंदर एक नेगेटिव आकर्षण होता है, उनको मुसीबत के बाद मुसीबत आती है, क्योंकि उनके अंदर परमेश्वर का आनंद है ही नहीं। आप देखो ये एक साइकिल बन जाती है। अरे यार ये भी मुसीबत आ रही है, ये भी मुसीबत आ रही है, ये भी मुसीबत आ रही है, मुझे ऐसा हो रहा है, हमारा तो कुछ ठीक नहीं चल रहा, हमारा तो सब ही गड़बड़ चल रहा है। क्यों? क्योंकि तुमने आनंद को खो दिया है। तुम अपना एटीट्यूड बदलो, तुम आनंद में चलना शुरू करो। यीशु के नाम से मैं आनंदित रहना चाहता हूं, मैं आनंदित रहनी चाहती हूं। होगा ना, दुनिया में है गड़बड़, दुनिया में दुख दुख, कोई आपको सुख देगा? मुझे बताओ, एक वैसा बताओ जो आपको सुख देने के लिए बैठा हो। सब दुख देने के लिए बैठे हैं, सिर्फ यीशु मसीह सुख देने के लिए बैठा है। बोलो हालेलुया। मुझे एक दिखा दो जो बोले कि इसको ये मुझे कभी दुख नहीं देगा। सब दुख देंगे।
यूसुफ को उसके घर वालों ने दुख दिया, कोई लोग ना हमारे घर वाले नहीं, घर वालों ने उसको गड्ढे में डाला, उसको रिश्तेदारों दूर के रिश्तेदारों ने नहीं डाला, आपने भाई गड्ढे में डाल के जैसा जैसा उसके साथ किया वो अपने लोग थे, लेकिन वह कुएं के अंदर भी, वो उस गड्ढे के अंदर भी परमेश्वर के आनंद को लेकर बैठा हुआ था और वहां से निकला है। आनंद ने उसको निकाला, परमेश्वर के वादों ने उसको निकाला, उसके सपनों ने उसे निकाला। आप अपने सपनों को परमेश्वर के साथ जोड़ दो, कैसे भी गड्ढे में आज आप गिरे हुए, आज भी निकल जाओगे। हालेलुया। सारे बोले यीशु मसीह की, कोई सुख नहीं देता है, सिर्फ यीशु सुख देता है। ये दुनिया में है सुख के सब साथी, दुख में ना कोई, दुख में सिर्फ साथी यीशु मसीह है, दुख में सिर्फ यीशु साथ चलता है। सारे बोलो आमेन, सारे बोलो आमेन, फिर से बोलो आमेन। प्रभु की स्तुति करते रहे। मैं आपको तो, अगर आपका घर स्तुति का घर बन जाए, आपके घर में बरकतें कूट कूट के भर देगा प्रभु। आप अपने घर में स्तुति करना शुरू करो, छत खुल जाएगी, आसमान खुल जाएगा, आपके घर में आनंद की बरखा आ जाएगी, आपके घर में वचन हो, स्तुति हो, प्रार्थना हो। क्या कहते हैं आप जो कहते हैं ना, हो नहीं रहा, क्योंकि आप कर नहीं रहे। कुछ होने के लिए कुछ करना जरूरी है। बोलो यीशु मसीह की, सारे बोलो यीशु मसीह की, फिर से बोलो यीशु मसीह की। जो आत्मा से भर जाते हैं वो ऐसे हो जाते हैं, संकुचित नहीं रहते, खुले दिल के हो जाते हैं, उनकी उनका पूरा व्यक्तित्व बदल जाएगा। जो आत्मा से भरे हैं उनका चरित्र बदल जाता है। कहने से नहीं कि हम होली स्पिरिट वाले चर्च में जाते हैं। आप मानते हैं होली स्पिरिट? हम मानते हैं। होली स्पिरिट मानने से नहीं होता है, होली स्पिरिट को जानने से होता है, होली स्पिरिट के साथ जीने से होता है। मानते तो सब है, जीसस को भी लोग परमेश्वर मानते हैं, लेकिन क्या वो उसको जानते हैं? होली स्पिरिट के गीत गाने से भी नहीं होता। उतर ऐसे गा रहे कि नहीं भी आएगा तो चलेगा, रस्म बन गई, रस्मी तरीके से गा। नहीं नहीं नहीं, आपको पवित्र आत्मा के लिए कुछ बनना पड़ेगा, एक नई सृष्टि बनना पड़ेगा। हालेलुया, सारे बोलो हालेलुया, सारे बोलो हालेलुया, सब बोलो हालेलुया। अरे बदल जाओ, बदलोगे तो फिर आनंद देखोगे जीवन का। ये जो जिस तरीके से जिस पैकेट में आप अभी रैपिंग आपकी हुई है, ये रैपिंग पेंटेकोस्ट वाली रैपिंग नहीं है। ये जो पार्सल अभी बना हुआ है ये पेंटेकोस्ट के लिए तैयार नहीं है। पेंटेकोस्ट के लिए डब्बा बदलना पड़ेगा, सोच बदलनी पड़ेगी। ये दुनियावी आडंबर है, ये ऊपर का दिखावा है, ये स्पिरिचुअलिटी का एक एक्टिंग है। लेकिन हम ये देखते हैं जहां आत्मा आता है। आप देखिए, जब जो आत्मा से भर गए थे उन्होंने अपना सब कुछ बेच के कलीसिया में बांट दिया है? कैसे आत्मा से भर गए थे, तो इसका मतलब क्या हुआ? उनका मोह भी खत्म हो गया धन से, उन्हें फर्क ही नहीं पड़ता, दे दिया ले लो। देखिए प्रेरित किताब 2:45 में क्या लिखा है, वे अपनी अपनी संपत्ति यानी, अरे पढ़िए भाई, मैं तो डर गया हूं ये सुन के। वे अपनी अपनी संपत्ति और सामान बेच कर जैसी जिसकी आवश्यकता होती थी बांट दिया करते थे। जैसे क्या था? अपनी अपनी संपत्ति बेचकर आवश्यकता होती थी बांट दिया करते, जैसे जैसे जिसकी आवश्यकता होती थी वो बोलो संपत्ति बेच देते थे, अपनी संपत्ति बेच के कलीसिया में दे देते थे। आज किसी से 500 रुपए निकलवा के देखो, संपत्ति तो भूल जाओ, कि खुदा के काम के लिए 500 रुपए, 1000 रुपए चाहिए, 1500 चाहिए, 2000 दे दो, मुट्ठी ऐसे लेके जाएंगे कि जैसे $1,00,000 जा रहे हैं। इनका बात चले तो अंदर से निकाल के ले आए। हालेलुया। तुम देना तो बहुत दूर की बात है। ऐसे ऐसे हैं जिनके पास इतना है,
देते टाइम उनको कहाँ, फिर कहते हैं यार आप पवित्र आत्मा की बात मत करो, पवित्र आत्मा ये सब मोह, ये माया, ये धन का लोभ, ये हमारे अंदर से सब निकाल देता है। आप देखो जब भी कलीसिया के अंदर देने वाले हमेशा गरीब लोग होते हैं, जिनको धन से बहुत लोभ होता है वो बहुत मुश्किल से देते हैं, लेकिन अक्सर जिनके पास सबसे कम होता है वो सबसे ज्यादा दे देते हैं। बोलो हालेलुया, सारे बोलो हालेलुया, फिर से बोलो हालेलुया। ताली बजाएंगे अपने परमेश्वर के लिए। जहां जहां पवित्र आत्मा होता है वहां प्रेइंग भी होती है, वहां पेइंग भी होती है। हालेलुया। देने संपत्ति से प्यार करते रहोगे कैसे करोगे? बोलो आमेन, फिर से बोलो आमेन। सोल्ड देयर पोजेशंस, क्या किया? आज से कुछ वर्ष पहले किसी स्त्री ने कहा कि मेरा पास्टर जी ये घर है, मैं बेच के ये घर कलीसिया के लिए भेंट करना चाहते हूं। ऐसे कितने हैं, कहते हमारा घर पड़ा है, वो पैसा हमको नहीं चाहिए, वो ऐसा ही पड़ा है, हम उसको बेच के खुदा के काम के लिए देना चाहते हैं। ये कर देना बहुत मुश्किल है, लेकिन जिसके अंदर दिल होता है वो कर सकता है। बोलो यीशु मसीह की। मैंने आपसे कहा था कि एक शख्स था जिसने 25 लाख रुपया खुदा के घर में दे दिया। कितना दिया? 25 लाख घर में दे दिया, और उसके अगले ही महीने उसका बिजनेस खत्म हो गया। क्या हुआ? उसके अगले महीने उसका बिजनेस खत्म हो गया। तो उसके दोस्त ने कहा, अरे देखा, अगर तेरे पास 25 लाख होता कम से कम ये तेरे पास रहता। कहता तुम गलत कह रहे हो, जो अगर मेरे पास अगर ये तो जाना ही था, मेरा सारा पैसा जाना था। मैं खुदा का शुक्र करता हूं कि खुदा ने समय से रहते रहते मेरे 25 लाख अपने काम के लिए ले लिए। कहता है अगर ये नहीं होता तो ये 25 भी जाते थे, पर ये 25 परमेश्वर के लिए चले गए हैं। आज की दुनिया में कहता, देखा खुदा के घर में देने से क्या फायदा हुआ, तेरे बाकी भी गए। हालेलुया। उसने कहा नहीं, मेरे 25 लाख खुदा के घर के लिए काम आए हैं, अच्छा हुआ समय से दे दिए। अगर मैं आज मर जाऊं तो ये पैसा कहां जाएगा, ये बैंक में पड़ा रहेगा। लेकिन अगर यह पैसा आज मैं परमेश्वर के राज्य के लिए दे देता हूं तो यह परमेश्वर में मैं जब स्वर्ग जाऊंगा तो प्रभु यीशु बोलेगा तेरे पैसे से देख नीचे कलीसिया चल रही है। बोला हालेलुया। जो पवित्र आत्मा से भरे होते हैं उनको पैसे का लोभ नहीं होता, वो ये नहीं सोचते कि आज कमा के दबा लो। वो कहते हैं कि खुदा के लिए ये सारी पोजेशंस मेरी परमेश्वर के लिए हैं। बोलो आमेन, फिर से बोलो आमेन। जहां पवित्र आत्मा आता है वहां पवित्र, बोलो पवित्र आत्मा। बोलो हमें कितने लोगों को पवित्र आत्मा चाहिए? बोलो पवित्र आत्मा चाहिए। एक बोलो जोर से, बोलो चाहिए पवित्र आत्मा। बोलो पवित्र आत्मा, बोलो पवित्र आत्मा, पवित्र आत्मा चाहिए।